यहाँ पे चिड़िया बैठी हुई है, इसने यहीं पे घोंसला बना रखा है पीछे की साइड। अबे यार कहीं गाइस उड़ गई। गाइस यहाँ पे इतनी प्यारी सी चिड़िया हो रही है। गाइस नहीं गाइस हो रही। अरे यार ये उड़ क्यों रही है, इधर उधर कर रही है। गाइस पता ही है यहाँ पे जो है ना घोंसला बना रही है, पता है किसमें? गाइस ये बना रही है इस वाले में, इस वाले में घोंसला बना रही है गाइस ये अपना। अरे यार उड़ गई गाइस।